is Preksha Pandey from HindNews.live and today I am here at Lucknow's prominent building, Summit Building. Let's take you inside it and let you know more about this building. Okay, so what's your name? My name is MD Bahauddin Ansari. Okay, so आपको क्या अच्छा लगता है समिट बिल्डिंग के बारे में सबसे ज्यादा? सबसे ज्यादा तो लोकेशन इसका जो है बहुत बढ़िया है, शहीद पथ पे और वृंदावन के सामने जो ये लोकेशन पड़ता है, इसके 12 फ्लोर, 13 फ्लोर, 15 फ्लोर के ऊपर से जो व्यूज देखते हैं वो बहुत खूबसूरत लगता है। और जो इसका आउटर जो सिटिंग एरिया बनाया हुआ है ये बहुत शानदार लगता है कि आकर के यहाँ पे आदमी आराम से शांति से बैठ सकता है और यहाँ पे मतलब मिडिल क्लास से लेकर हायर क्लास के लिए सभी चीज़ों के लिए सुविधा है। अच्छा, आपका फेवरेट रेस्टोरेंट कौन सा है समिट में? मेरा सबसे फेवरेट रेस्टोरेंट ये यहाँ पे बारबेक्यू है और हल्दीराम जो है ये भी मुझे लिए बहुत। व्हाट्स योर नेम? माय नेम इज अक्षय। अक्षय, तो ये बताइए आपको समिट बिल्डिंग के बारे में सबसे अच्छा क्या लगता है? सबसे बेस्ट चीज यहाँ का क्राउड बहुत अच्छा है, यहाँ पे आपको प्राइवेसी मिल जाती है। सो हाउ डिड यू कम टू नो कि मतलब ऐसी कोई बिल्डिंग है समिट बिल्डिंग, कैसे पता चला आपको? मेरे दोस्त का बर्थडे था तो हमने डिसाइड करा कि सबसे बेस्ट जगह कौन सी है लखनऊ में, तो ये सबसे बेस्ट लगी। सो व्हाट्स योर नेम? रिद्धि। ओके, सो रिद्धि, हाउ डिड यू कम टू नो अबाउट दिस बिल्डिंग? My cousins told me about it. They live in Lucknow, so and they've been here before. So they told me it's a cool place to go to for just lunch. Okay. So, what do you like the most inside this building? I like all the restaurants they've got here, and the infrastructure is pretty cool. Okay. You know, compared to rest of Lucknow, I like this place a lot. Okay. So, which is your favorite restaurant in this building? I've only been to Downing Street so far, and it was pretty good. Yeah. Hi. What's your name? Hi, I'm Vedika. Okay, Vedika, what do you like the most about this building? See, I'm coming for the first time, so we all went with family and we went to the Downing Street, and it's a lovely cafe. It's a lovely, you know, the food is lovely, the ambience is lovely. It's like there's a dancing place. It's perfect. It's perfect for a perfect family time. Just rate this building out of 10. So, like, what will be your rating? I think it would be a 9 out of 10. Why 9? Because the infrastructure in the lifts and all, the lifts are quite slow and the traffic is quite high and the lifts are quite slow according to the traffic. So I would like the lifts to be improved a bit. And talking about the culture over here, well, we all know that it's very good, the best in Lucknow you can get. So yeah. Can we call it as a youth building? Yeah, of course we can call it as youth building because there's a lot of trending places out here. The Lord of the Drinks, the Prasi Cafe, and the Downing Street where they went there, and Barbecue Nation and everything. It's very trending restaurants and all, and very upcoming in the youth. So I think definitely it's a youth, place. Youth building. So today I am here at Boombox and sitting with the manager. What's your name? My name is Tejeshwar. ओके, सो दिगेश्वर जी, ये बताइए कि क्या खास है बूमबॉक्स में हमारे? बूमबॉक्स स्पेशलिटी इज बेसिकली आवर म्यूजिक, आवर फूड, वी डोंट कॉम्प्रोमाइज इन बोथ ऑफ देम, एंड अपार्ट फ्रॉम दिस वी हैव लाइक गुड कलेक्शन ऑफ चॉइस ऑफ फूड इन चाइनीज, इंडियन, कॉन्टी, वट एवर यू गो फॉर। ओके, सो आपका आपके रेस्टोरेंट में सबसे ज़्यादा स्पेशल डिश कौन सी है, जो लोग मोस्ट ऑर्डर डिश हम कह सकते हैं? जो हमारा सबसे स्पेशल डिश है वो है हमारा वाइट सॉस पास्ता, जिसमें कि हम बिल्कुल ऑथेंटिक चीज़ यूज़ करते हैं। कुछ डिशेज होते हैं जो मैंगो बेस रहते हैं, प्लस हमारे कुछ मॉकटेल कॉकटेल्स जो मैंगो बेस रहते हैं। समिट बिल्डिंग में जहाँ बहुत सारे ऑप्शंस हैं लोगों के पास, तो हम बूमबॉक्स ही क्यों चुने? जस्ट बिकॉज क्या है, बूमबॉक्स के अंदर यंगस्टर ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं और यहाँ पे क्या है, दैट इज़ अ बार एक्सचेंज, तो जहाँ पे क्या है यंग स्टार के लिए चाहिए समथिंग, जो रेट फ्लक्चुएट होते रहते हैं वो बूमबॉक्स के अंदर ही होते हैं, अदर्स आउटलेट में नहीं होते। तो इस वक्त हम मौजूद हैं माय बार हेडक्वार्टर में यहाँ के मैनेजर के साथ। आपका नाम? योगेंद्र कुमार मौर्य। ओके, तो योगेंद्र जी, ये बताइए, हमारे पास जैसे कि हम जानते हैं कि समिट बिल्डिंग में हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं बार एंड रेस्टोरेंट्स के, तो हम माई बार हेडक्वार्टर ही क्यों चुने, ऐसा क्या खास है? मैम, हमारे यहाँ जो मेन्यू है वो कंसाइज मेन्यू है, मतलब रिजनेबल मेन्यू है। हम लोग क्या है, मार्जिन रेट से थोड़ा ही अपग्रेड करके ही मेन्यू जनरेट किए हुए हैं। हमारे पास यहाँ पे डिशेस में ऐसी कौन सी डिश है जो सबसे ज़्यादा लोग पसंद करते हैं? मैम, हमारे यहाँ तो अगर देखा जाए तो नॉन वेज में तंदूरी चिकन ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं, अगर वेज देखा जाए तो उसमें वेज प्लेटर ज़्यादा प्रेफर करते हैं लोग। जैसा कि हमने आपको इस वीडियो में दिखाने की कोशिश की कि समिट बिल्डिंग में हमारे पास कितने सारे बार्स एंड रेस्टोरेंट्स के ऑप्शंस हैं। टू नो मोर अबाउट सच काइंड ऑफ वीडियोस, स्टे कनेक्टेड विद HindNews.live।